आसन है महादेव आसन, खजनी महादेव, सजनी माँ खजनी। क्या दिक्कत हो रही है? 4-5 दिनों से बैक पेन और जो है गर्दन घुमाने में बहुत दिक्कत हो रही है। सारी मसल जो है जकड़ी हुई जकड़ी हुई अगर कुछ पीठ पे जो है तो भारीपन है भारीपन। और कल जो है अचानक से मतलब सोए हुए थे, अचानक से उठे ना तो पूरा दर्द देने लगा, रात भर खिंचाव हो गया। पूरा खिंचाव है। मतलब इवन गर्दन ऐसे कुछ भी घूम नहीं रहा, मतलब जो है। और आप में फिर सो नहीं पाए। हाँ, रात भर सो नहीं पाया। अभी ठीक है, बढ़िया है ट्रीटमेंट के बाद। अभी ट्रीटमेंट के बाद नहीं कोई दिक्कत। सेटिस्फाई है सेटिस्फाइड पूरी तरह से पूरी तरह से। तो पास कितना सेंटीमीटर बचा हुआ है ना? पूरा बढ़िया से मिला। चलिए थोड़ा पीछे हो लीजिए। ठीक है। ठीक है, तो बराबर है कपास ही। हमें तो करोड़ है। यहाँ तक बच जाता ना एक बार। किधर है आप लोग? गर्दन का हाथ रखिए, ऐसे बंद रखिए। कौन अंदर
मसाज सांस खींचिए, सांस छोड़िए, चलिए ऐसे कर, ठीक। एक सांस अंदर लीजिए, सांस छोड़िए, आराम से ढीला रखिए, ढीला रखिए, ढीला रखिए, आपको पहुँचे। सर में कोई भारीपन नहीं रहता है? नहीं, कोई भारीपन नहीं। आराम से ढीला, एकदम ढीला। दबाव नहीं करना है, ये दबाव नहीं लगा गर्दन पे। ना